દિલ્હી નોએડાથી ભારત દેશના સાયકલ પ્રવાસે રમાકાંતભાઈ ધનરાજભાઈ નીકળ્યા છે ત્યારે હાલ ડભોઈ પહોંચ્યા અને સ્ટેચ્યુ ઓફ યુનિટી જતા દરમિયાન પત્રકારો સાથે વાતચીત કરતા જણાવ્યું કે શુકામ ભારત યાત્રા સાયકલ ચલાવીને પ્રવાસ કરી રહ્યા છે અને શું મેસેજ આપવા માંગો છો ત્યારે તેમણે જણાવ્યું હતું કે ભગવાને માનવ શરીર આપ્યું છે એને સારી રીતના જીવન જીવા અને દરેક ધર્મના લોકો દેશમાં હરીમરી એકતાથી રહે અને માનવના દુશ્મનના ન બને

निकले थे मुझे आज दो दिन हो चुका है और अभी पूरा भारत की यात्रा हमारी बाकी है ये छठा राज्य है हमारा गुजरात कौन से कौन से से राज्यों हो आप हम हरियाणा पंजाब जम्मू कश्मीर राजस्थान अब गुजरात की बारी है गुजरात में मुझे दो महीने से ऊपर हो चुका है और अभी मैं जो है लगभग पाँच हजार ऐसी प्लस किलोमीटर साइकिल चला चुका हूँ अब मैं यहाँ पे अभी दो चार दिन और रुकने वाला हूँ उसके बाद फिर सूरत के साइड घूमूंगा उसके बाद वहाँ से निकल जाऊंगा महाराष्ट्र की तरफ अभी जा रहा हूँ अभी मैं जा रहा हूँ स्टेचू ऑफ यूनिटी देखने क्या सुना था के बारे हाँ बहुत सुना था मैंने कि साढ़े तीन हजार करोड़ का बना हुआ है वो स्टेचू ऑफ यूनिटी मोदी सरकार में बना था ये दो हजार के सोलह सत्रह के टाइम में सुना था मैंने बड़ी इच्छा थी मगर अब जब यात्रा में निकले हैं तो सोचा जो है ऐसी जगहों पे घूम के जाना चाहिए क्योंकि बार बार तो मौका मिलेगा नहीं दो सौ अट्ठाईस दिन में कहा कौन से कौन से मंदिरों में अपने बहुत बहुत मंदिरों में घुमा हूँ आपको डिटेल में नहीं बता पाऊंगा अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो आपको मेरा यूट्यूब चैनल है अनाथ जिंदगी नाम से आप उस पर जाके देखेंगे तो हर जगह की आपको डिटेल में वीडियो मिल जाएगी देख क्या है आपका जाने का कैसे देख दे क्या है साहब लक्ष्य लक्ष्य मेरा ये है पूरा भारत को घूमना और लोगो को एक अपनी तरफ ऐसी मैसेज देना कि जो इंसानी जीवन मिला है उसका सही उपयोग करो उसका गलत इस्तेमाल मत करो व्यर्थ का जो है लड़ाई झगड़ा मारपीट धर्म के नाम पे जो कत्ल हो रहे हैं ये सब चीजें बंद होनी चाहिए इंसानियत धर्म सबसे बड़ा है जैसे अपना शरीर वैसे दूसरे का शरीर अपने को दर्द होता है दूसरे को भी दर्द महसूस होता है इसलिए ऐसा कोई कार्य मत करो जिससे कि अपने को तकलीफ ना हो तो समझ लो दूसरे को भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए